क्या खा रही है गुंजन? हाँ। क्या खा रही हो? अनार। कैसे खाया जाता है? किसे किसे खिलाओगी अनार? किसे किसे खिलाओगी अनार? दादी को और पापा को और चाची को। अच्छा, और जितने तुम्हारे फ्रेंड हैं इन्हें नहीं खिलाओगी? हाँ, उनको भी तो खिलाऊंगी। अच्छा, सही है। तुम किसे किसे खिलाओगी? अनाया, अनाया, कैसे ऐसे खाया जाता है अनार? देखो तो कैसे कैसे खाए जाते हैं अनार। ऐसे खाए जाते हैं। बन बन। अच्छा।